हेलो दोस्तों, तो ये ब्लू स्टार का हॉट एंड कोल्ड मोड एसी है। तो आपको मैं बताने वाला हूँ कि एसी गर्म हवा कैसे देता है, ठंडा हवा कैसे देता है। तो देखो यहाँ पे जो दिख रहा है आपको, मेरा मन दिखाओ, ये जो दिखा है 4 वे वाल है। ये 4 वे वाल को जो हम रिमोट से सेटिंग करते हैं, हीट मोड पर डालते हैं, तो ये वाला जो सेक्शन लाइन है इसका, ये लाइन बंद होकर ये वाला लाइन ओपन हो जाता है। तो इससे अपना अंदर से गर्म हवा आने लगता है। ये इसका प्रोसेस रहता है। ये इधर हम अभी अबू धाबी दुबई में काम कर रहा हूँ, एसी का रिपेयर करने जा रहा है। एसी चालू नहीं हो रहा है, तभी आप लोगों को मैं दिखाएगा क्या प्रॉब्लम इसमें, चेक करके प्रॉपर सप्लाई लेने के बाद। तो दोस्तों ऐसा वर्क करता है हॉट एंड कोल्ड मोड। ये यहाँ पे इन्वर्टर एसी है, हॉट एंड कोल्ड मोड। तो इसको मैं रिपेयर कर रहा हूँ। दोस्तों वीडियो को ज़्यादा शेयर करें, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।